हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं काइट उड़ा रहा हूँ। कल वाल मैं आपको ब्लॉग में व्यू दिखाया था। आज काइट उड़ा रहा हूँ। कभी कभी गिर जाता है, कभी कभी उड़ता ही नहीं। इतनी देर बाद जाके उड़े। होप आपको मेरा ब्लॉग पसंद आ रहा आएगा। अभी नेक्स्ट आपको ज़्यादा मज़े के और अच्छे मिलेंगे। मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करें। अभी फिर देखते हैं आगे वाले साइड हमारा काइट उधर गिरा है, वो हम लेके आते हैं अभी। तो गाइस हमें ये दूसरा काइट मिला नहीं, इसलिए हमने होममेड काइट के साथ ही कुछ कर लिया। इसलिए ये वैसे मेरे दोस्त ने बना के दिया। अभी फिर दोबारा उड़ा। हमारा काइट खुद ही उड़ रहा है। इधर अटक गया। तो भी मैं इसको बहुत बुरा होने वाला था, मुझे पता नहीं था। दवा खत्म हो गई। गिरने लगा था बहुत जोर। ये इतना जोर का होता है। इसका नाम है तितर और इसे वैसे कहते हैं दुराज। अभी आपको नीचे जाके और दिखाते हैं। पैरट को देख लें और ये मुझे मेरे बहुत प्यारे लगते हैं। और ये है मेरे चाचू की बेटी और ये है मेरी बोलू कजन। इतनी प्यारी है, क्यूट सी। अजान को देखते हैं, अजान किधर है? यहाँ पर भी नहीं है। चलो ऊपर चलते हैं, देखते हैं अजान किधर है। और बारिश भी हो रही है, बहुत प्यारा मौसम हो रहा है। वो मेरी चाचू बैठी है। बारिश आ रही है, तेज हो रही है बारिश। ये आप किधर जा रहे हैं अजान? मैं वहाँ पर नहीं आ सकती। कितना प्यारा व्यू आ रहा है। आई होप आपको मेरा ब्लॉग पसंद आए। इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करें। और आज का ब्लॉग इधर ही एंड करते हैं। ओके बाय।